Welcome back, the student friend follower. You're listening to the voice of Sarana. Our contact number is 0305-631-9464. Dear student, as I have told you, French Revolution, American Revolution, that was behind the scene. When you talk about the Romantic Age, since these writers, they were writing in favor of the French Revolution and American Revolution, so we need to study them because it is related to the age. The second thing is that French Revolutions that really influenced a lot of the writers. It influenced because they have got motivation from it. People are, fighting for the monarchy. They are just moving away from the monarchy and they are talking for their right, individual freedom, individuality, freedom, liberty, fraternity, equality. These ideas were motivated that times. So the king of the France, like Louis and the Mary, Queen Mary, they both guillotined. They both, their heads were cut by the revolutionaries. And these writers, like the romantic writers, Wordsworth, Shelley, and Barons, and especially William Blake, they all supported them. इन्होंने support किया इनको. Let's see. ये quote है Napoleon का. The greatness of a man is not measured from his feet to his head, but from his head to the sky. Okay? Deep thought. ये ट्रेफलगर्स नेवल बैटल्स एडमिरल नेल्सन, इसने डिफीट किया था नेपोलियन को. ये नाम याद कर लें. मे बी आस्क्ड. इन्फ्लुएंस ऑन द राइटर एंड लिटरेचर. The student friend follower, we're talking about Romantic Age, and in Romantic Age we'll be talking about the French Revolution, American Revolution, the people, revolutionary peoples, and we'll be talking about The Tale of the Two Cities by Charles Dickens. I have already delivered detailed lecture on Tale of the Two Cities. So if you're interested to watch this video, I'll be sharing as well. So you must watch because you'll be learning little bit about the French Revolution. तो French Revolution का काफ़ी idea जो है आपको हो जाएगा और यानी overall general सी information भी मिल जाएगी आपको. Influence on the writers and the literature. Literature किस तरह ये influence करता है, लिटरेचर को ये कैसे इन्फ्लुएंस करती है ये. Disappointed by the bloody outcome, embrace more conservative ideals. Some principle of literature, romanticism, pursuit of happiness and a human love. ये चीज़ें फिर चूंकि जो एक सूडो क्लासिकल एज थी, एक फेक क्लासिकल एज थी, उसने लोगों को आर्टिफिशियलिटी के सिवाय कुछ नहीं दिया, लोगों को मनार्की के सिवा कुछ नहीं दिया, लोगों को सिंगल गवर्नमेंट और कंसंट्रेशन के सिवा कुछ नहीं दिया. लेकिन ये अब इम्पल्सिव फ्रीडम चाहते थे, एक इम्पल्स की राइटिंग, इम्पल्सिव आइडिया चाहते थे, इम्पल्सिव लिटरेचर चाहते थे, पैशन फीलिंग्स मोशन का लिटरेचर चाहते थे, जो दिल की आवाज़ हो. और दिल की आवाज़ जो होती है वो क्या होती है, डेलिकेट होती है, नरम होती है. और पोइट्री जो है वो भी मेस्मराइजिंग हो, रोमांटिक हो, ब्यूटी हो, ग्रीनरी हो, सिंपल पीपल हो, सिंपल डिक्शन हो, सूथिंग हो, कम्फर्टिंग हो, हीलिंग हो, इस तरह की पोइट्री चाहते थे पोइट, तो वो फिर इसकी तरफ ज़्यादा आते हैं. इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो है वो लोग जो हैं अब इससे तंग आ गए हैं. मैंने आपको बताया था कि अर्ली एटीन सेंचुरी में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन तो आ चुका था. लोग बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियलिस्ट और मटेरियलिस्ट हो गए थे और ये सारी चीज़ें. अब लोगों को जो पोएट हैं, राइटर हैं, उनको परेशान हो, इसकी वजह से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से यानी लेबर बढ़ी, चाइल्ड लेबर बढ़ी, ठीक है, लोगों के वर्क आवर बढ़ गए, लोगों के लिए जो लेयर आवर्स थे वो कम हो गए, लोग ज़्यादा ज़्यादा पैसे की तरफ दौड़े. और फिर कुछ लोग तंग आके वो क्या कहे, नेचर की तरफ आए, उन्होंने आवाज़ उठाई. एंड स्पेशली सैमुअल टेलर, कॉलरिज एंड वर्ड्सवर्थ, दे रोज द बैनर ऑफ द रिवोल्ट अगेंस्ट द क्लासिकल एज बिकॉज दे वर लीडिंग पीपल टू वर्ड्स द इंडस्ट्रियल लाइक थिंग्स. दे वर मेकिंग दम एन इंडस्ट्रियल सेंटर्ड वर्ल्ड. तो इंडस्ट्रियल सेंटर वर्ल्ड की तरफ लेकर जा रहे थे तो इन्होंने रोकने की कोशिश की. तो उसमें ये रेवोल्यूशनरी पीपल हैं, स्पेशली पी बी शैले, स्पेशली सैमुअल टेलर कॉलरिज, स्पेशली पीपल लाइक वर्ड्सवर्थ, पीपल लाइक जॉन कीट्स. तो ये जो लोग हैं इन्होंने एक रेवोल्यूशनरी स्टेप जो है वो उठाया.
जिम वॉट्स एंड द स्टीम इंजन, इसने स्टीम इंजन का कंसेप्ट दिया इन 1790 में। अब ये पॉजिटिव इफेक्ट जो हैं इसके क्या थे कि मैनुअल वर्क था, यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी, एग्रीकल्चर में क्या आ गया इंडस्ट्रियल्स, और ट्रेडिशनल वर्ल्ड क्या बन गई अब मॉडर्न वर्ल्ड। अ लीडिंग कंट्री होल्ड अ इम्पॉर्टेंट रोल इन द वर्ल्ड। कुछ नेगेटिव इफेक्ट थे कि जब ये आया सब कुछ तो उसकी वजह से क्या हुआ कि एक तो हर तरफ आलूदगी हुई, पोल्यूशन हुई, ठीक है प्रोग्रेस तो हुई इस इंडस्ट्री की वजह से, लेकिन उसमें बहुत सारी, देखें जब मैं आज भी बता रहा था बच्चों को कि जब कोई दौर था कि उसमें कंप्यूटर की बहुत ज़्यादा वैल्यू थी, जो कंप्यूटर जो CPU वाला होता था, यानी उसके साथ CPU होना और उसके साथ कीबोर्ड हमने लेना, उसके 4 parts पढ़ने के, कंप्यूटर के 4 parts होते हैं, CPU होता है, मॉनिटर होता है, कीबोर्ड होता है, माउस होता है, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम ये लैपटॉप में बदल गया। वो पहले वाली टेक्नोलॉजी बिल्कुल फेल हो गई, यानी जो वो इतना सामान लेकर आए थे वो दिनों में कारोबार लोगों का डूब गया, लोगों ने इतने लैपटॉप ले लिए, लैपटॉप की जगह पे मोबाइल आ गया, अब लैपटॉप वालों को कोई नहीं पूछता। यानी हर चीज़ अगर एक पॉजिटिव एस्पेक्ट होता है तो उसका एक नेगेटिव एस्पेक्ट भी साथ ही होता है। टेक्नोलॉजी का कोई भरोसा नहीं है कि वो आपके साथ कहाँ बेफाई कर दे। ये यूनाइटेड किंगडम का ये एरिया है जो रॉयट्स था, ये फ्रांस के जो रॉयट्स, रॉयट मीन द पीपल, दे वर रेवोल्यूशनरीज, ये यूनाइटेड किंगडम दिखाया गया है और इसके साथ ही फ्रांस है। अगर आप फ्रांस चले जाएं तो आपको यूनाइटेड किंगडम जाना इतना मसला नहीं है, जैसे हमारे अफगानिस्तान के लोग हैं ना और पाकिस्तान के लोग हैं, इनके आपस में रिलेटिव्स हैं, इसी तरह उनके भी रिलेटिव हैं, वो ऐसे आते जाते हैं। तो जब भी इंग्लैंड के ऊपर कुछ हुआ है तो उसकी वजह से हमने देखा कि फ्रांस जो है वो भी अफेक्ट होता है, चाहे वो फ्रेंच रेवोल्यूशन हो, चाहे वो कोई लड़ाई हो, इसमें ये दोनों कंट्री जो हैं, एक तो ये आपस में रिलेटिव भी हैं, तो एक ये क्या हैं, ये बहुत चीज़ें इनकी शेयर्ड हैं। जो नॉर्मन्स थे, आप याद करें नॉर्मन कहाँ से आए थे, मैंने आपको बताया था वो फ्रांस से आए थे, नॉर्मेंडे इलाके से। चेंज इन द थीम, चेंज इन लैंग्वेज, बिफोर 18th century डिवाइन वर्ड, यानी 18th century से पहले क्या था और 18th century में क्या होने लग गया, मैं अब आपको ये बताऊंगा। बिफोर 18th century डिवाइन वर्क ऑफ आर्ट रिटन बाय द अरिस्टोक्रेसी पॉपुलर फॉर्म पोइट्री, अब मैं आपको थोड़ा से रेफरेंस दूंगा, आपने खुद समझ जाना है। अलेक्जेंडर पोप जो है वो किन के ऊपर लिखता है, क्या कॉमन पीपल की लैंग्वेज लिखता है, आप खुद फैसला करें। ड्राइडन किन के ऊपर लिखता था, ड्राइडन ने किससे लेना था फायदा, चार्ल्स टू थे तो वो चार्ल्स टू के गीत गाएगा, ठीक है। और जॉनसन जो है वो रीजन का पोएट है, पढ़ा जाता ना, इनलाइटनमेंट का पोएट है, तो वो तो पैशन फीलिंग की बात नहीं करेगा, वो पैशन फीलिंग उनके लिए क्या अहमियत है, उनके लिए अहमियत रखती है विट, वो विट को सामने रखे थे, अक्ल को, अकली पोएट्री करते थे, जॉन डन अकली पोएट्री करता था। अब ये जो इसके बाद पोएट आएंगे रोमांटिक एज के, ये क्या कौन सी पोएट्री करेंगे, पैशन के साथ, इमोशन के साथ, फीलिंग के साथ। वो कहते हैं वो पोएट्री नहीं होती जो पैशन फीलिंग से ना आए, पोएट्री मस्ट कम थ्रू द पैशन फीलिंग हार्ट, इफ इट इज नॉट कमिंग इट्स बेटर शुड नॉट कम, एज जॉन कीट्स सेड, द वॉइस ऑफ द कॉमन पीपल, कॉमन पीपल की ये आवाज बनेंगे, रस्टिक पीपल, विल्जियर पीपल, सिंपल डिक्शन, सिंपल पीपल, सिंपल लोग इनको अच्छे लगते थे। सोलिट्री राइपर जो है इस तरह उसने लिखा, ठीक है, टेंटरन एप भी लिखा, लेक पोएट के नाम से जाने जाते हैं ये लोग, क्यों, देयर वर द नेचुरल पीपल, एक्सप्रेस थॉट एंड फीलिंग्स, लैंग्वेज उनका क्या होता, वर्नैकुलर होता, व्हाट इज वर्नैकुलर, वर्नैकुलर क्या होता है, एक मिक्सचर सी लैंग्वेज, बहुत सारे जिसमें मिले हुन, मिली जुली लैंग्वेज वर्नैकुलर होती है। कंक्लूजन, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हैज सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस ऑन द थीम ऑफ द लैंग्वेज ऑफ द लिटरेरी वर्क, इनको नोट कर लें, स्नैपशॉट ले लिया करें जो पॉइंट अच्छे हों। इंग्लिश रोमेंटिसिज्म, फॉर एवरी एक्शन देर इज अ इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, आप देखें, अब ये उसने बात की है, ये न्यूटन का थर्ड लॉ है, साइंस की बात है ना, आप देख लें कि अगर यहाँ पे क्लासिसिज्म थी तो क्लासिसिज्म के मुकाबले में क्या आई, कौन सी एज आ गई, रोमेंटिसिज्म।
इसमें रिवाइव किया गया था पुराने रूल रेगुलेशन को, और उससे इधर उधर नहीं जाना, नेचर सिर्फ वही है जो रोमन ग्रीक्स दिखा गए हैं, न्यू अब कोई नेचर नहीं है। ठीक, अब ये क्या कहते हैं, नो, दिल के अंदर, हार्ट के अंदर नेचर है, हार्ट जो है वो पोइट्री प्रोड्यूस करे, वही कॉज, वो बनाएगा पोइट्री की दुनिया। तो सब कुछ कहाँ से आता है, दिल से, इमोशन, इम्पल्स, फीलिंग, थॉट, सब कुछ दिल से आए। तो ये पोइट्री है रोमांटिक पोइट्री की, जहाँ जहाँ उनकी पैशन, फीलिंग्स, इमोशन जाएंगी, वहाँ वहाँ वो लिखते जाएंगे, नो रूल रेगुलेशन। रोमांटिक एज अ पीरियड इन विच द न्यू आइडिया एंड एटीट्यूड अरोज इन रिएक्शन टू द डोमिनेंट 18th सेंचुरी आइडियल्स ऑफ द ऑर्डर्स, काम्स, हार्मोनी, बैलेंस, रैशनैलिटी। अब उस वक्त क्या था, रैशनैलिटी थी, अकल, रैशनलिज्म। वो किस पे बात करते थे, न्यू क्लासिक, रैशनलिज्म, ठीक है, और लॉजिकल पन, वर्ड्स के साथ खेलना उनका ये था, हीरोकॉप्लेट, ठीक है, रूल बाउंड, सेल्फ इम्पोज रूल। जबकि ये पोएट्री कैसे करेंगे, जरा देखिएगा, ये पोएट्री ऐसे करते हैं सब्जेक्टिविटी के साथ, हार्ट के साथ, ठीक है, फीलिंग के साथ। और उसमें मैं नाम बताऊंगा उन पोएट्स के, उसमें सैमुअल टेलर कॉलरिज है, उसमें विलियम ब्लेक है, उसमें जॉन कीट है, उसमें पीबी शैली है, उसमें विलियम वर्ड्सवर्थ है, उसमें विलियम ब्लेक है, और उसमें ये सारे ही रोमांटिक पोएट जो हैं वो ऐसी ही पोएट्री करते थे, और ये प्रोमिनेंट फिगर है जिनके मैंने नाम लिए। इमोशंस, कॉज ऑफ द रोमांटिक पीरियड, क्या है कॉज उसकी जी, मेन कॉज क्या है, मेन इमोशन है, आई डोंट नीड अ रीजन टू क्राई, ठीक है, इमोशन जो है सारी चीजें इसके गिर्द घूमती है, पोएट्री सारी इनके इसके गिर्द होगी। रोमांटिक ट्रेंड, ये देखें वो पोएट्री, विलियम ब्लेक जैसे पेंटिंग बनाता था, देख, प्री रोमांटिक ट्रेंड वाज द न्यू एप्रिसिएशन ऑफ द मेडिवल रोमांस। आपको मैंने बताया कि ये रोमांटिक एज जो है ना वो नाइट्स की दुनिया, ठीक है, मेडिवल वर्ल्ड जो थी, सुपरनेचुरल जो चीज़ें थीं, इन चीज़ों का बड़ा इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, सुपरनेचुरल वर्ल्ड, मेडिवल वर्ल्ड वर्ड्स जो थी, ठीक है, टीच करते हुए नज़र आते हैं थोड़ा सा। तो ये जो इनकी दुनिया है वर्ड्सवर्थ, रोमांटिक पोइट की दुनिया, ये मेडिवल वर्ल्ड को डिस्कस करते हैं, सुपरनेचुरलिज्म को डिस्कस करते हैं, और वही लाइफ जो मेडिवल वर्ल्ड में, मेडिवल वर्ल्ड में जो नेचुरल लाइफ थी उसको डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। आप देख लें सैमुअल टेलर कॉलरिज की, अगर पढ़ें आप एंशियंट मैरिनर, तो उसमें किस तरह वो एक अल्बर्ट स्ट्रॉस, जो अल्बर्ट स्ट्रॉस को वो मारता है, और किस तरह फिर उनकी वो मरते हैं, फिर दोबारा ज़िंदा हो जाते हैं, और एंशियंट मैरिनर की आंखों में जादू है, जिसको देख लेता है वो दीवाना हो जाता है, फिर वो उसको अपनी स्टोरी सुनाता है, और किस तरह उसे माफ़ी मिलती है, कॉन्फेशन करता है, ये क्या है, ये मेडिवल वर्ल्ड की दुनिया ना, मज़हब की बातें करता है ना, तो इस तरह की चीज़ें वो शामिल करता था। प्री रोमांटिक, द रोमांटिक, द क्लासिकल फॉर्म ऑफ लिटरेचर, आर्टिफिशियलिटी, ये देखें मैंने पहले ही बात, एलिगेंस, फॉर्मेलिटी, एक फॉर्मल रूल जो है वो फॉलो करते हैं, और आर्टिफिशियल दुनिया बनाते हैं, ये क्या बनाते हैं, एग्जॉटिक, मिस्टीरियस चीजों को शामिल करते हैं। आप देखें अल्बेट्रॉस जो है, जो वो डिवाइन बर्ड है, डिवाइन बर्ड जो उसके अंदर दिखाया है, तो वो सिंबल किसकी है, क्राइस्ट की सिंबल है, ठीक है, वो किसकी सिंबल है, होलीनेस की सिंबल है, होली स्पिरिट की सिंबल है। तो ये सारी मिस्टीरियस चीज़ें हैं ना, उन इंडिविजुअल हीरोइज्म्स, इंडिविजुअलिटी, इसमें जो इंडिविजुअल फील करता है वही बताएंगे इस रोमांटिक एज में। लेक पोएट किसको कहा जाता है, वर्ड्सवर्थ और कॉलरिज वर नोन एज लेक पोएट बिकॉज दे लिव टूगेदर द, ये वहाँ पे कोई लेक है उसके पास रहते थे ये, फ्यू ईयर्स 18th सेंचुरी इन द डिस्ट्रिक्ट ऑफ द ग्रीन लेक्स इन नॉर्थ वेस्ट इंग्लैंड, ये यहाँ पे रहते रहे, उनका नाम ही पड़ गया लेक पोएट। तो जब इस तरह के सीन होंगे सामने, तो फिर लिखने को दे विल एक्साइट द पोएट टू राइट डाउन समथिंग, तो पोएट फिर लिखेंगे। मैनिफेस्टो ऑफ द इंग्लिश रोमांटिसिज्म 1798 में प्रीफेस टू लिरिकल बैलड, अ स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो ऑफ पावरफुल फीलिंग। वर्ड्सवर्थ ने जो डेफिनेशन दी थी वो क्या है, स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो ऑफ पावरफुल फीलिंग। उसने कहा पोएट्री जो है वो क्या होती है, स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो होता है
किसका? पावरफुल फीलिंग का, पावरफुल फीलिंग। ये बात तो है कि बगैर फीलिंग के आप लिख नहीं सकते, अगर लिखेंगे तो वो जोड़ तोड़ की वो पोइट्री करेंगे, उसमें मज़ा नहीं आएगा। मेरा एक दोस्त था, उसकी ना उर्दू बहुत अच्छी थी। मैं उसे अक्सर कहता यार तुम पोइट्री लिखो, क्यों नहीं पोइट्री लिखते? तो वो मुझे कहता कि गफूर साहब पोइट्री लिखने के लिए ये ज़रूरी है कि मुझे किसी से प्यार हो, मैं बड़ा इमोशनली बड़ा एक्साइटेड हूँ और मुझे मैं मेरे अंदर कोई फीलिंग पैशंस हूँ, वो मुझे है नहीं, मैं बड़ा सीरियस सा बंदा हूँ, तो मैं पोइट्री नहीं लिख सकता। मैं उसे बड़ा उभारता यार लिखो यार, मैंने उसे बड़ा फोर्स किया तो उसने मुझे एक पोइम लिख कर दी। बिलीव मी, उसके डिक्शन बहुत सिलेक्टेड डिक्शन थे, बड़ी ज़बरदस्त। वो कभी मुझे मिल गई तो मैं आपको दिखाऊंगा। तो बड़ी ज़बरदस्त उसने पोएम लिखी, लेकिन वो अल्फाज ही अच्छे थे, उनके अंदर फीलिंग नहीं थी। तो जब मैंने उसको पढ़ा तो उसने इस तरह उनको जोड़ा हुआ क्लासिकल पोएट्स की तरह, मैं जस्ट आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि उसने क्लासिकल पोएट की तरह जोड़ तो दिया उसको, उसकी राइमिंग स्कीम बना दी, ठीक है, राइमिंग साउंड बना दी, उसको एक सोनेट में तब्दील कर दिया, बड़ी ज़बरदस्त ट्रांसफॉर्म कर दिया अपने आइडियाज़ को। बट ओवरऑल इट वॉज नॉट, इट वॉज डिवोर्ड एंड यू नो लैक ऑफ फीलिंग्स, फीलिंग से बिल्कुल वो लैक कर रही थी, उसके अंदर कुछ नहीं था। नेशनलिज्म, नेशनलिज्म पे लोग बहुत लिख रहे थे। द फेज ऑफ द सेकेंड फेज ऑफ द रोमांटिसिज्म 1805 से 1830 पर वॉज मार्क बाई द क्विकनिंग ऑफ द कल्चर नेशनलिज्म एंड द न्यू अटेंशन टू द नेशनल ओरिजिन्स। ये था नेशनलिज्म, द सेकेंड फेज ऑफ द रोमांटिक 1805 से 1830 तक इंग्लिश रोमांटिक पोएट्री हैड रीच इट्स जीनत, जीनत मीन आसमान, इन द वर्क द पैबी पर्सी बेसी शैले और जॉन कीट्स और लॉर्ड बैरन, ये बड़े प्रोमिनेंट पोएट थे इस एज के। और 1821 में राउंड अबाउट जॉन कीट्स की डेथ हो गई थी, 25 साल का था जब डेथ हुई है। वो कहता है ब्यूटी ट्रूथ, ट्रूथ ब्यूटी, यी नो ऑन द अर्थ एंड यी नो टू नो। फिर वो कहता है कि आई एम श्योर नथिंग बट होलीनेस ऑफ द हार्ट, पोएट्री शुड कम एज द लीव कम्स टू द लीव कम टू द ट्री, इफ इट इज नॉट कमिंग बेटर इट शुड नॉट कम। Poetry is a natural overflow of powerful feelings, spontaneous and natural overflow of powerful feelings. Wordsworth ne kaha. Individualism, greater importance on the intuitions, instinct and feelings. The artist has become the hero. Artist ye sab kuch hota, sari poetry kiske gird ghoomti? Usi poet ke gird hi ghoomti rehti. यानी ये जो हैं, ये ग्रेट पोएट हैं, विलियम ब्लेक है, विलियम वर्ड्सवर्थ है, रॉबर्ट बर्न है, ठीक है, और सैमुअल टेलर कॉलरिज है, पर्सी बेसी शैले है, और उसके बाद ये एक और पोएट है लॉर्ड बैरन, ये नवाब बंदा था लॉर्ड बैरन। विलियम ब्लेक, द रोमांटिक पोएट शोड देयर इंटरेस्ट इन द इमेजिनेशन, इंडिविजुअल पर्सनैलिटी, लिबर्टी, नेचर। आप देखें ये सारे फ्रेंच रेवोल्यूशन के भी ये सारे स्लोगन थे, चिल्ड्रन एंड सिंपल पीपल। सैमुअल टेलर कॉलरिज 1772 में पैदा हुआ और 1834 में इसकी डेथ हुई है। ये पोएट था, क्रिटिक था, लिरिक था, फिलासफर था। ये जब जर्मन गया, फ्रांस गया, तो उनसे इन्फ्लुएंस होकर ये उन फिलासफर जैसा हो गया, यानी फिर ये फिलासफी भी अपनी देता है। पहले कहता है कि इंसान के मन का वर्ड्सवर्थ गलत करता है, वर्ड्सवर्थ को ये क्रिटिसाइज करता है, कहता है कि पोएट्री जो है वो स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो नहीं होती पावरफुल फीलिंग की, बल्कि कहता है कि मैं जो हूँ मुझे अब पोएट्री क्यों नहीं आ रही। जैसी इंसान की मन की दुनिया होती है, उसे बाहर भी वैसी ही नेचर नज़र आती है। नेचर कोई बाहर कुछ नहीं है, नेचर इनडिफरेंट है, इसका कोई ताल्लुक नहीं इंसान के साथ। ये कहता है सैमुअल टेलर कॉलरिज जब ये फिलासफर बन जाता है। सैमुअल टेलर कॉलरिज 1791 बिगन्स यूनिवर्सिटी कॉलेज, इनरोल इन द कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी एज अ मेंबर ऑफ जीसेट कॉलेज, ही अराइव जस्ट आफ्टर द विलियम वर्ड्सवर्थ ग्रेजुएट्स। ये बात याद रखें कि 1790 यानी 1997 में ये मिला था किससे, वर्ड्सवर्थ थे, और 1998 में इन्होंने मिल के पोइट्री लिखी थी लिरिकल बैलेट। कॉलरिज मैरी सारा फ्रिकर नामी एक औरत है, इसे शादी करता है और इसके साथ कोई इसकी लाइफ जो है वो बड़ी सक्सेसफुल नहीं रहती, ये दोनों की हैप्पी मैरिज नहीं रहती, मतलब मैरिड लाइफ इनकी बहुत बुरी गुजरती है। एक तो ये ओपियम लेता था और पोइट्री का इसको शौक था, ओपियम लेता था और वही खा के नशा करके ये पोइट्री करता था।
अक्सर इसका वर्क जो है वो बड़ा पार्शियल फॉर्म में मिलता है, फ्रेगमेंट पार्ट में, पूरा नहीं कर सका। रॉबर्ट सदे की ये फियांसी थी, और फियांसी की जो सिस्टर है उससे इसकी शादी होती है सारा फ्रिकर से। देयर मैरिज टर्न आउट टू बी अनसक्सेसफुल अनहैप्पी वन। 2 मेन वर्क जो है 1798 में द राइम ऑफ एंशियंट मैरिनर इसने लिखा है। क्रिस्टबल इसका बड़ा मशहूर वर्क है, इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई है, ये आप देख सकते हैं नेट से। 1817 में द ड्रीम लाइक पोएम कुबला खान लिखी, जो कि इसने ओपियम का नशा किया हुआ था, तो ये ख्वाब में इसने जितना देखा, जो देखा कुबला खान का घर वैसे ही इसने बना दिया, ठीक है। 1817 में बायोग्राफिया लिटरेरिया लिखा है, जिसमें उसके में उसने बताया कि प्राइमरी इमेजिनेशन क्या होती है, सेकेंडरी इमेजिनेशन क्या होती है। वो कहता है जो वर्किंग इमेजिनेशन होती है, जो क्रिएटिव इमेजिनेशन है, वो सेकेंडरी इमेजिनेशन है। कॉलरिज पोएट्री कंटेंट सुपर नेचुरल करेक्टर्स एम टू गिव दैम द सिम्बलेम्स एंड एस्पेक्ट्स ऑफ द ट्रूथ स्टाइल। आर्खेक लैंग्वेज, आर्खेक का मतलब होता है पुरानी लैंग्वेज इस्तेमाल करता है, पुराने वर्ड्स। मेन इंटरेस्ट द क्रिएटिव पावर ऑफ इमेजिनेशन। द राइम ऑफ एंशियंट मैरिनर इज द लॉन्गेस्ट मेजर पोइम्स बाय द इंग्लिश पोएट सैमुअल टेलर कॉलरिज एंड पब्लिश इन 1798 इन द फर्स्ट एडिशन ऑफ द लिरिकल बैलेट। यानी सेवन, मैंने पहले ही बताया कि दोनों की मुलाकात हुई है इसमें, तो वो उसको लिखते हैं ना फर्स्ट एडिशन जो है, जबकि 1797 में ये दोनों मिलते हैं। वो पूछ सकते हैं ये दोनों की मुलाकात क्या होती है 1970 में, और 1798 में ये लिखते हैं, पब्लिश होता है, मिलके फिर लिखते हैं फिर पब्लिश होता है। कॉलरिज डाइज एट द गिल्स मैनज होम ऑफ हार्ट एंड लंग्स प्रॉब्लम। ही इज बरीड इन द आइल्स ऑफ द सेंट माइकल्स चर्च इन हाईगेट, ठीक है। ये इस वहाँ पर इसको जॉर्ज गॉर्डन बैरन्स 1788 में पैदा हुआ और 1824 में इसकी डेथ हुई है, और इसको कहा जाता है जॉर्ज गॉर्डन बैरन को कहा जाता है लॉर्ड बैरन, सिंपली यानी लॉर्ड बैरन इसको कहा जाता है। तो बैरन जो है वो एक नवाब बंदा था, और इसने बैरन रिसीव हिज डिग्री फ्रॉम कैम्ब्रिज 1808 में ली, और 1809 में ही वेंट ऑन अ 2 ईयर लॉन्ग वॉयज टू द यूरोप, पूरे यूरोप का ये टूवर करता है, उसमें इटली और फ्रांस और इस तरह के कंट्री को भी विजिट करता है। लॉर्ड बैरन ने बड़ा अच्छा वर्क लिखा है, बड़ी कम एज में इसकी भी डेथ हो गई थी। 1812 बैरन पब्लिश द फर्स्ट 2 पार्ट ऑफ हिज मेजर वर्क चाइल्ड हैरल्ड्स पिलग्रिमेज इन विच ही डिस्क्राइब द जर्नी टू द फॉरेन लैंड। जो चाइल्ड हैरल्ड्स पिलग्रिमेज, चाइल्ड हैरल्ड्स पिलग्रिमेज, ये लॉर्ड बैरन का वर्क है, ये उसके वर्क हैं, इसका स्नैपशॉट ले लें। सो हिज वर्क इज द जाउर्स, द जाउर्स 1813 एंड द कॉर्सर्स 1814, द प्रिजनर्स ऑफ द शिलोन्स 1816, डार्कनेस 1816, लैमेंट ऑफ टेसोर 1817 एंड हेवन एंड अर्थ।